जब कोई मुझे पूछे कि मेरी क्वीन तुम्हारी फ्रिज कितनी साफ है, ले फिर मी इसलिए साफ है क्योंकि डिशेस ही डिशेस, और जब आप लोगों ने फ्रिज खाली करनी हो, अपनी क्लीन करनी हो, तो फिर आप लोगों को दिल जिगर गुर्दा बड़ा रखना चाहिए, क्योंकि फिर बर्तन धोने के लिए दिल भी होना चाहिए दोस्तों। तो बस घबराना नहीं, बस एक एकदम फ्रिज खाली करें, खाने बनाएं, चाटे चूटे बनाएं, जो भी बनाना है बना के रखें। और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे मैं सब कुछ साफ करके धो धा के फारिग हो गई थी, लेकिन स्टिल एक चीज़ मुझे याद कर रही थी। गेस करें व्हाट? वो थी ये मिंट मियाँ। वो भी कह रहे थे कि मेरी क्वीन आप हमें भूल गई हैं, हमें भी वॉश करके फ्रीज़ करें। तो दोस्तों अब मेरी क्वीन जो है वो करेगी पुदीने को साफ़ और फ्रीज़ करेगी। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अगर आप लोगों को मेरी क्वीन का ये व्लॉग अच्छा लगा हो, प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब एज मच एज यू कैन। बाय बाय, गुड नाइट।